हेलो दोस्तों और वेलकम। इस छोटे से एक्सप्लेनर में हम इंग्लिश का एक बहुत ही कॉमन कंफ्यूजन हमेशा के लिए क्लियर करने वाले हैं। सवाल बहुत सिंपल है। लेटर एक ही है जी, लेकिन इसके दो बिल्कुल अलग साउंड्स हैं, कभी ग तो कभी ज। ऐसा क्यों होता है? चलिए इस पजल को साथ मिलके सॉल्व करते हैं। जरा यहाँ देखिए, एक तरफ है गोट जहाँ हम ग साउंड यूज करते हैं और दूसरी तरफ है जिराफ जिसमें ज साउंड आता है। यही है वो डिफरेंस जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। और आप माने या ना माने, इसके पीछे एक सिंपल सा रूल है। ओके, तो चलिए इसमें डाइव करते हैं। सबसे पहले मिलते हैं हमारे पहले कैरेक्टर से, द हार्ड जी। ये वही ग साउंड है जो आप गोट में सुनते हैं। इसका रोल बहुत ही आसान है। जब भी लेटर जी के बाद ए, ओ, यू या कोई भी कॉन्सोनेंट आए तो वो लगभग हमेशा हार्ड ग का साउंड देगा। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। गिटार में जी के बाद यू आता है तो इसका साउंड बनता है हार्ड ग। इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड है। ये रहा एक और एग्जाम्पल, गिफ्ट। यहाँ जी के बाद कॉन्सोनेंट एफ है। फिर से आप साफ साफ सुन सकते हैं वो हार्ड ग वाला साउंड है ना। और ग्लव्स के बारे में क्या ख्याल है? जी के बाद है कॉन्सोनेंट एल, तो साउंड क्या होगा? एग्जैक्टली, ये है हार्ड ग। हार्ड जी के लिए एक आखिरी एग्जाम्पल, ग्रास। क्योंकि जी के बाद कॉन्सोनेंट आर है, इसका साउंड हार्ड ग है। अब तक हार्ड जी का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब चलते हैं सिक्के के दूसरे पहलू पर। अब बारी है दूसरे साउंड की, द सॉफ्ट जी। ये ज वाला साउंड बनाता है। यहाँ भी रूल उतना ही आसान है। जब लेटर जी के बाद ई, आई या वाई आता है तो इसका साउंड सॉफ्ट होकर ज बन जाता है। याद है हमारा ओरिजिनल एग्जाम्पल, जिराफ? यहाँ जी के बाद आई है, इसीलिए इसका साउंड गुराफ नहीं बल्कि जू-राफ है। इन दूसरे एग्जाम्पल्स को देखिए, जिम जहाँ जी के बाद वाई है, जेम जहाँ जी के बाद ई है, और जर्म यहाँ भी ई है। सब में वो सॉफ्ट ज वाला साउंड है। अब एक बहुत इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये रूल सिर्फ वर्ड की शुरुआत में ही अप्लाई नहीं होता। ऑरेंज को लीजिए, यहाँ जी वर्ड के आखिर में है और फिर भी ये वही सॉफ्ट ज का साउंड दे रहा है। और बस इसमें इतना ही है, जी के साउंड का सीक्रेट अब अनलॉक हो गया है। चलिए दोनों रूल्स को एक साथ देखते हैं ताकि ये दिमाग में लॉक हो जाए। तो एक तरफ है हार्ड जी, घ वाला साउंड जो आ, ओ, यू और कॉन्सोनेंट्स के बाद आता है, और दूसरी तरफ है सॉफ्ट जी, ज वाला साउंड जो ई, आई और वाई के बाद आता है। सिंपल और क्लियर। तो सबसे जरूरी बात यह है, आपको बस जी के आगे वाला लेटर देखना है और वही आपको बताएगा कि उसका सही साउंड क्या है। ये एक सिंपल सी ट्रिक है जो ऑलमोस्ट हर बार काम करती है। लेकिन एक मिनट रुकिए, ये इंग्लिश है तो ऑफकोर्स कुछ एक्सेप्शंस तो होंगे ही, जैसे कि गेट और गिव। भले ही ये वर्ड्स अपना अलग रास्ता चुनते हैं, लेकिन जो दो सिंपल रूल्स आज हमने सीखे हैं वो 90% से ज्यादा टाइम आपका प्रोनाउंसिएशन सही करवा देंगे। अब आप ये सीक्रेट जानते हैं।